गुड मॉर्निंग। सुबह का प्यार भरा नमस्कार। आप लोग कैसे, आशा करते मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। देखो हमारे सुबह में मशीन पे बॉल लगा 22 मोदी का। इसका आईडी है 11 और इसका लेंथ है 18.5। देखिए दोस्तों, ये है हमारा बॉल। हमारा हो गया कंप्लीट। ये हमारा हो गया कंप्लीट बॉल। और हमारे देखिए हमारे देखो इस पे हमारे ग्लोबल मशीन पे लगा है नट। ये 1 इंच ओडीटी है। तो हमारा ये अभी वॉल फिटिंग का जो पाटा है अभी रखा हुआ है, अभी मारा जाएगा इसको, क्योंकि जो अर्जेंट है वो निकल रहा है। और हमारे इस पे चल रहा है LMW पे, देखो ये नट चल रहा है 14 का हेक्स है। और पीस मेरा अर्जेंट था, हो गया। तो ये सब मारना है अभी, सब मारा गया है, सब गया। और क्वांटिटी हमारा गया, देखो ब्रास का इतना मारा गया था। एक फेरूल पैक हुआ है, ये भी जाएगा अभी। चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।